बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दुनिया के जिस हिस्से से आप हमें देख रहे हैं, अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। मैं हूँ नौशीन और आप देख रहे हैं जॉइंट फैमिली किचन। आज आपके साथ रमज़ान के लिए एक और बहुत ही ज़बरदस्त और टेस्टी से स्नैक की रेसिपी लेकर आई हूँ। बहुत ही मज़ेदार और ग़ज़ाइयत से भरपूर चने की दाल के ये कबाब बनाने बहुत ही सिंपल हैं। रेसिपी को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो, और साथ ही प्रेस कर दीजिए बेल का आइकन ताकि आपको मेरी बनाई हुई हर रेसिपी का नोटिफिकेशन पहले मिल जाए। इस रेसिपी के लिए मैंने यूज़ की है चने की दाल 300 ग्राम, और इसको अच्छी तरह से धो के मैंने 2 से 3 घंटे के लिए भिगो दिया था। कम से कम 2 से 3 घंटे के लिए आपने इसको ज़रूर भिगोना है ताकि दाल अच्छी तरह से सॉफ़्ट हो जाए। अब इसे मैं डाल दूंगी एक चॉपर में और इसे बिल्कुल बारीक सा पीसना है। नॉर्मल रूटीन से हटकर जब आप इस तरह की कोई रेसिपी बनाते हैं तो बच्चे बड़े सब इसको बहुत ज़्यादा इंजॉय करते हैं। रमज़ान के लिए बहुत ही ज़्यादा ये टाइम सेविंग रेसिपी होगी। आप इसको पहले से बनाकर फ्रीज़ कर सकते हैं। अच्छा देखें, दाल को मैंने बिल्कुल बारीक पीस लिया है और ये थोड़ा सा दानेदार सा इसका पेस्ट बनेगा। दाल का सारा जो मिक्सचर है इसको मैं डाल दूँगी एक बाउल में। इससे पहले मैंने एक दफ़ा आपसे चने की दाल के कबाब की रेसिपी शेयर की थी जिसमें हमने बॉयल्ड चना दाल यूज़ की थी। उसके और इसके टेस्ट में काफ़ी हद तक फ़र्क होगा क्योंकि ये हमने कच्ची दाल से कबाब तैयार किए हैं। अच्छा, इसमें बाइंडिंग के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ 1 कप ब्रेड क्रम्स का। ब्रेड क्रम्स से कबाब थोड़े सॉफ्ट बनेंगे और टेस्ट भी अच्छा आएगा। अच्छा, एक बिल्कुल छोटे साइज़ की प्याज ली थी मैंने और इसको बारीक काट लिया है। साथ ही मैं शामिल कर दूंगी 2 से 3 अदद हरी मिर्चें, ये भी बारीक काटनी है आपने। लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है मैंने 1 खाने का चम्मच। साथ ही मैं इसमें शामिल कर दूंगी कुछ स्पाइसेस। तो चिकन पाउडर लिया है मैंने तकरीबन हाफ़ टेबल स्पून। चिकन पाउडर में क्योंकि ऑलरेडी नमक होता है तो फिर नॉर्मल जो नमक है आप थोड़ा कम ऐड करेंगे। ये है तकरीबन 1 टीस्पून। सुर्ख मिर्च पाउडर भी लिया है मैंने 1 टीस्पून। हल्दी पाउडर मैं इसमें ऐड करूंगी तकरीबन हाफ़ टीस्पून। गरम मसाला पाउडर भी मैंने लिया है 1 टीस्पून, और साथ ही शामिल कर दूंगी फ्रेश हरा धनिया बारीक कटा हुआ। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से आपने मिक्स कर लेना है। दाल को जिस तरीके से भी बनाया जाए बच्चे बिल्कुल नहीं खाते और अक्सर मदर्स की ये कंप्लेन रहती है। तो इस तरह की जब आप कोई रेसिपी बनाते हैं बच्चे बहुत ज़्यादा इंजॉय करते हैं। ये रेसिपी जब मैंने घर पे बनाई थी तो सबको इतनी पसंद आई और सबने कहा कि दाल अगर आपने इस तरह से हमें खिलानी है तो चाहे रोज़ ही बना दें, हम बिल्कुल नहीं कहेंगे कि हमने दाल नहीं खानी। कबाबों को शेप दे लेंगे और ये कबाब की ये रेसिपी आप बनाकर फ्रीज़ कर सकते हैं रमज़ान के लिए, और 1 महीने तक इसको आराम से यूज़ करें। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है और कबाबों को आपने शैलो फ्राई करना है लो टू मीडियम फ्लेम पे। क्योंकि दाल कच्ची है तो आपने फ्लेम ज़्यादा हाई नहीं रखना ताकि इवनली अंदर बाहर से कबाब अच्छी तरह से पक जाएं। दोनों साइडों से गोल्डन कलर आने तक हम कबाबों को फ्राई कर लेंगे। दाल तो आपको पता है कि प्रोटीन का बहुत अहम सोर्स है, और बच्चे जब ना खा रहे हों तो ये बहुत बेस्ट आइडिया है आप इस तरह से बच्चों को बना कर दें। ये कबाब बिल्कुल भी ऑयली नहीं बने थे, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार और क्रिस्पी से तैयार हुए थे। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और इस रेसिपी को शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। अपना बहुत सारा रखिएगा ख्याल। इस दुआ के साथ आपसे इजाज़त चाहूँगी कि अल्लाह ताला हम सबको सेहत व तंदुरुस्ती के साथ खैर व आफ़ियत वाली ज़िंदगी अता फ़रमाएँ। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।